अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब तुसां लिदे पे यूट्यूब चैनल में बशीर अहमद कहलू जड्डां दियां वीडियो मैं बनाने लगा। आज नए तरीके की वीडियो है माशाअल्लाह। ते फार्म रियाज भाई का है। ते रियाज भाई अज नवी खबर साकू सुना दी है। ते अज असां तुहाकू खबर ही सुनाने हैं माशाअल्लाह। तुसां ए बकरियां चेक करो, बकरियां के जान। रियाज भाई आखे ये जितना 100, 150, 200 बकरी खड़ी है, मैं सिर्फ 10 बकरियां और छोटे बच्चे रखना चाहता हूँ, क्योंकि अगले साल के लिए मेरे छोटे बच्चे काफ़ी हैं। किसी भाई ने पहले तो हम 50, 60, 70 बकरी कहते थे, तो आज बकरी का ऑर्डर हो गया भाई। ये जानवर मेरे पास बकरियां, मैं बकरियां भी दिखाता जाता हूँ, दिखा रहा हूँ और बात भी कर रहा हूँ। ये जो छोटे बच्चे हो चुके हैं, इनके पास काफ़ी बच्चे हो चुके हैं। रियाज भाई और कैसर भाई और उसके वाले साहब बनी वो सामने कोठी के आगे बैठे हैं। उसने कहा बशीर तुसी आज सब भाइयों को कह दो, अगर कोई किसी भाई ने बकरियां लेनी हों तो बारियत मिलेगी इंशाअल्लाह। ते आजकल जैसे महंगाई है उससे हिसाब से अच्छे रेट में मिलेंगी गब्बन बकरियां, दूध देने वाली और 3-4 माह की गब्बन। ता माशाअल्लाह आज उनका ऑर्डर हो गया। अभी 10 बढ़िया बकरियां हम रखेंगे और सब कियाँ सब बेचेंगे और छोटे बच्चे भी रखेंगे, क्योंकि 70-80 बच्चा इनके पास मौजूद है। 10 बकरियां रखेंगे, अगले साल काफ़ी जानवर इनके पास हो जाएंगे। तो माशाअल्लाह ये देखें, ये जितना बड़ा फार्म है, अगले साल ये बरकत वाले माल है, अगले साल वज़न काफ़ी हो जाएगा हर किसी का, यानी कि छोटे बच्चे बड़े मिक्स हो जाएंगे। बाकी रियाज भाई हुनी दे फार्म को अल्लाह पाक रंग लावे। उसने आज कहा यार किसी दोस्त को, ये नहीं कि हम किस लिए बेच रहे हैं, क्योंकि फार्म बहुत बड़ा हो रहा है, इस वजह से छोटे बच्चे फ़रोख्त नहीं हुए, उनकी वजह से अगले साल ये बढ़िया बकरियां हो जाएंगी। तो फिर हम तो 100 के ऊपर बकरियां नहीं रख सकते, क्योंकि अगले साल तो ये 200 भी हो जाएगी। तो माशाअल्लाह अगर किसी भाई ने हर किस्मी बकरी, ये ना कहें कि 2 किलो वाली 3 किलो वाली, हर किस्मी बकरी मिलेगी, 2 महीने की 4 महीने की और बच्चे देने वाली और बच्चों वाली बकरी मिलेंगी। तुसी रब्ता करें। तो माशाअल्लाह तो सारा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना, इंतज़ार करेंगे इंशाअल्लाह फ़ोन की। माशाअल्लाह सारा चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना।